हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नई अपडेट जो कि आई है PSSB की तरफ से। PSSB ने गाइस नया नोटिस जारी किया है, ठीक है, क्लर्क की पोस्ट को लेके। जो कैंडिडेट्स का क्या है थर्ड टाइपिंग टेस्ट हुआ था, ठीक है, थर्ड लिस्ट क्या है जारी की गई थी टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। उनको क्या है अभी डिपार्टमेंट की प्रेफरेंस देने के लिए बोला गया है, ठीक है। जिस जिस डिपार्टमेंट में वो जाना चाहते हैं, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग क्या है वो अपनी क्या है प्रेफरेंस देंगे, ठीक है गाइस। तो जिनका भी 21 दिसंबर से लेकर 22 दिसंबर काउंसलिंग हुई थी, ठीक है, थर्ड टाइपिंग टेस्ट वालों की, ठीक है, उनके लिए नोटिस आया है गाइस। तो मैं बता देती हूँ कैसे आपने प्रेफरेंस देनी है सब कुछ, ठीक है, और नोटिस में क्या क्या लिखा गया है। उससे पहले गाइज अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो और आप ऐसी ही रिक्रूटमेंट अपडेट्स की जानकारी चाहते हो तो जल्दी से नीचे सब्सक्राइब बटन लगा है उसको दबा लीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा गाइज, ताकि ऐसी कोई भी रिक्रूटमेंट अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन आए तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो बात करते हैं गाइज, सबसे पहले तो नोटिस की बात करते हैं, ठीक है। ये देखिए एडवर्टीजमेंट वाले कॉलम पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, ठीक है, ये नीचे क्या है वेबसाइट क्या है ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको दो नोटिस नज़र आ रहे होंगे, एक तो ये पहला वाला, ठीक है, और एक दूसरा वाला, दोनों ही सेम चीज़ के लिए आए हैं, ठीक है। जो पहला वाला है नोटिस, ठीक है, उसमें इंस्ट्रक्शंस और गाइडलाइंस लिखी हुई हैं कि आपने कैसे कैसे और किस किस डेट्स तक क्या है अपनी प्रेफरेंस देनी है। और नीचे वाला जो आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, इस पर क्या है लॉगिन करके ये वाले लिंक पे आपने लॉगिन करना है अपना यूज़र नेम और पासवर्ड के साथ और अपनी प्रेफरेंस देनी है। तो पहले नोटिस ही पढ़ लेते हैं गाइस, क्या क्या गाइडलाइंस उन्होंने दी है। ये पहला वाला जो लिंक है गाइस वो नोटिस के लिए है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करोगे गाइस, ये देखिए मैं क्लिक कर रही हूँ, ठीक है, नोटिस क्या है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो जब नोटिस ये देखिए डाउनलोड हो गया है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इस नोटिस में क्या लिखा है कि जो क्या है कैंडिडेट्स की थर्ड टाइपिंग लिस्ट क्या है जारी की गई थी और उसका क्या है 21 दिसंबर और 22 दिसंबर को काउंसलिंग भी हुई थी उन कैंडिडेट्स की, ठीक है। उनको ही बोला गया है कि वो प्रेफरेंस देंगे अपने डिपार्टमेंट्स की, ठीक है। और डेट्स क्या होंगी प्रेफरेंस देने की 24 दिसंबर से 22 दिसंबर तक, ठीक है गाइस। तो अगर आपने टाइपिंग टेस्ट लिया था और आपकी काउंसलिंग भी हो गई है कंडक्ट, ठीक है, तो आपने जल्दी से 24 दिसंबर से लेके 24 दिसंबर से लेके 26 दिसंबर मतलब कि, ठीक है, 26 दिसंबर से पहले पहले आपने अपनी प्रेफरेंस क्या है दे देनी है, ठीक है। आपने लॉगिन करना है अपना यूज़र नेम, ठीक है, आपका एप्लीकेशन नंबर है, आपका यूज़र नेम और पासवर्ड आपकी डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। इसके क्या है अपने यूज़र नेम और पासवर्ड भर के, ठीक है, अपनी क्या है सारे डिपार्टमेंट की प्रेफरेंस दे देनी है। अगर कोई भी कैंडिडेट क्या है गाइस प्रेफरेंस नहीं देता तो इन्होंने कि 8 जुलाई को क्या है गाइस एक नोटिस जारी किया था, ठीक है। उसमें जिस जिस प्रेफरेंस में डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है, उसी प्रेफरेंस को ही ये मान लेंगे, ठीक है, कि अगर कोई भी कैंडिडेट क्या है मतलब कि ऑटोमेटिकली वही प्रेफरेंस क्या है मान ली जाएगी अगर कोई भी कैंडिडेट अपने अकॉर्डिंग प्रेफरेंस नहीं देता है लॉगिन करके, ठीक है गाइस। तो अगर आपने अपने डिपार्टमेंट जिस डिपार्टमेंट में आप जाना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आपने प्रेफरेंस देनी है तो जल्दी से आप क्या है 24 दिसंबर से स्टार्ट है, लास्ट डेट 26 दिसंबर है, उससे पहले पहले क्या है आप लॉगिन करके अपनी क्या है प्रेफरेंस दे दें, ठीक है गाइस। उसके बाद क्या है 26 दिसंबर के बाद उसको उसमें तब्दीली नहीं की जाएगी, ठीक है, चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है। 26 दिसंबर तक क्या है आप क्या अपनी अपनी प्रेफरेंस दे दो, ठीक है। तो आपने कैसे प्रेफरेंस देनी है गाइस वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए यहाँ पे जब दूसरा लिंक था ये वाला, ठीक है जी, यहाँ पे आप क्लिक करोगे गाइस जहाँ पे ये वाला लिखा हुआ है, ठीक है, तो क्या है आपका लॉगिन वाला पेज क्या है खुल जाएगा। ये देखिए जैसे ही मैं दूसरे वाले लिंक पे क्लिक कर रही हूँ, ये देखिए गाइस, ठीक है, ये देखिए ओपन हो गया है, ठीक है। आप क्या है यहाँ पे डेस्कटॉप वाली साइट चाहे खोल लो ताकि आपको अच्छे से नज़र आ जाए। ये देखिए उन्होंने प्रॉपर लिखा हुआ है प्लीज़ सबमिट योर डिपार्टमेंट प्रेफरेंसेस, ठीक है। यहाँ पे देखिए उन्होंने देखो डेट्स भी डाली हुई है 24 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर शाम 5 बजे तक आपने अपनी प्रेफरेंस देनी है अपना एप्लीकेशन नंबर और क्या है डेट ऑफ बर्थ डाल के, ठीक है। आपने यहाँ पे देखिए लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करोगे गाइस, ठीक है, तो ये लॉगिन वाला क्या है ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे आप अपनी एप्लीकेशन नंबर डालोगे और अपना पासवर्ड डाल के लॉगिन करोगे और अपनी क्या है डिपार्टमेंट की प्रेफरेंस दे दोगे गाइस, ठीक है गाइस। तो जिनका भी क्या है काउंसलिंग 21 दिसंबर 22 दिसंबर को हुई है, ठीक है, थर्ड टाइपिंग टेस्ट जिनका था थर्ड लिस्ट में नाम था और उनका टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो गया था, ठीक है, और काउंसलिंग भी अटेंड किया उन्होंने, तो जल्दी से वो अपनी प्रेफरेंस दे दें, ठीक है गाइस। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो लाइक कर दीजिए वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ये वीडियो उस पर्सन तक पहुंच सके गाइस जिसको इस तरह की इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है। धन्यवाद।